हेलो गाइस, मैंने मीशो से मंगाया है वॉशिंग मशीन ड्रायर बॉल्स। स्पेशली यूज़ होती हैं वॉशिंग मशीन में, जिससे कि कपड़े आपस में नहीं उलझते हैं। तो इसको ट्राई करके देखते हैं। सबसे पहले मैंने अपने सारे कपड़े डाले हैं, बड़े बड़े, स्पेशली लाइक लोअर जीन जो आपस में बहुत ही उलझते हैं। उसके बाद बॉल्स, डिटर्जेंट एंड पानी चला देनी है वॉशिंग मशीन। अब मेरे कपड़े धुल चुके हैं, देखते हैं आपस में ये टेंगल हुए हैं या नहीं हुए हैं। सबसे पहले मैंने टी शर्ट निकाली है, ये बिल्कुल वैसी की वैसी जैसे मैंने इसमें डाली थी। उसके बाद लोअर, तो इसका मतलब ये काम करती है गाइस, आप परचेज़ कर सकते हैं। बाय बाय।